बाप रे, इतना गर्मी और ये धूप भी बहुत तेज है। अभी तो ये पहली मंजिल है, तुम तो अभी से घबरा गए, मेरा क्या होगा सोचो तो जरा, हाय ऐसे नारे भरा कीजिए। अरे भगवान जी, हमको घर जाने दो यार, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस कम कर दो प्लीज। अभी तो मैंने स्टार्ट किया है। अच्छा, अब हम घर जाके दिखाएंगे, वो भी आपके सामने। चल मोड़ दे उसका पंजा रे।